the bank balance. So in the ownership of any person, many assets, one can own many assets. So Allah subhanahu wa ta'ala did not impose zakat on each and every asset. Only Allah subhanahu wa ta'ala imposed zakat on four type of assets. Only four type of assets. Number one is the gold. If for example I have the gold, so I have to pay zakat on the gold. The second thing is the silver. This is the zakatable asset. If I own the silver, I have to pay zakat on the silver. The third thing is the cash or cash equivalent asset. For example, I have the Pakistan rupees, so I have to pay zakat on the Pakistan rupees. I have the dollars, so I have to pay zakat on these dollars. I have some receivables, so I have to pay zakat on these receivables. So, or I have some bank balances, so I have to pay zakat on these bank balances. I have some investments in any investment plans or in mutual funds or some investment avenues, so I have to pay zakat on these investment certificates. So the third type of asset which is zakatable is the cash or cash equivalent. And the fourth type of asset which is zakatable asset is the tradable assets. Tradable assets means the asset which is purchased with the intention to sell in the market. So for example, a person buys the car with the intention to sell in the market. Or for example, a person purchases a stock of clothes to sell in the market. So this is the tradable assets. So tradable assets is the zakatable assets. So these four types of assets are zakatable assets. Other assets are not zakatable assets. For example, a person has own car and he uses this car. A person has, for example, own houses and he uses the houses, or he gives these houses on rent. For example, a person has the shops on rent. So these types of assets are not zakatable. For example, we have the furnitures in the houses. So furniture is not the zakatable asset. So only these four types of assets are zakatable. We are required to take out zakat on gold, silver, cash or cash equivalent, and number four, tradable assets. So first thing, we have to learn about the zakatable assets. The second thing about the nisab. What is mean by nisab? If anyone has gold, silver, tradable assets, cash or cash equivalent, but its value don't reach to the nisab, then he or she is not required to pay zakat. So what is mean by nisab? Nisab is calculated with the value of gold or silver. The nisab of gold is 7.5 tola gold, and the nisab of silver is 52.5 tola silver. So there are two type of nisab. Nisab of gold is different and nisab of silver is different. So for the gold, nisab of gold is applicable, and for other types of asset, nisab of silver is applicable. If a person has gold and
he or she does not have any asset. He does not have tradable assets, cash or cash equivalent, or he does not have the silver. So in this case, he will calculate gold nisab. He will calculate according to the gold nisab. And he will take out the zakat according to the gold nisab. And the gold nisab is 7.5 tola gold. But in our scenario, gold nisab is not applicable. In our scenario, gold nisab normally is not applicable. Why? Because we don't find any person who does not have a rupee, a dollar, a pound. A person, for example, possesses for example, a gold, and definitely he has some dollars, some coins, some silver, some tradable assets. You will not find a person who does not have a penny. Normally people have some currencies. So that is why in our scenario, gold nisab is not applicable. So nisab of silver in our scenario is applicable. Gold nisab is applicable only in one scenario. Mufti sahab, if I interrupt you for a while, and if I ask you, what is the monetary value of this nisab, which is equivalent to the silver nisab? How much this should be in the pound sterling or US dollar? So that would be helpful for our audience to understand. Okay, monetary value would be, I know in Pakistan rupees, we can convert into dollars. In Pakistan rupees, around 90,000 rupees. So we can convert now in dollars. That is fine. Jo aap hamare saath jo log maujood hain, whoever is has joined, welcome them all. Jo nisab ka jo value ek US dollar ke andar hai, wo taqriban koi 500 dollar ke around hai na, $500 ke equivalent hai. और इसी तरीके से 370 जो, चूंकि इसकी जो वैल्यू है गोल्ड की सिल्वर की वो फ्लक्चुएट होती रहती है, मगर ये कि लोअर एंड के ऊपर रहते हुए वी शुड ऑलवेज लुक एट द अमाउंट वी हैव और द वर्थ वी हैव ऑफ अवर कैश और एसेट और अदर स्टफ. सो 370 पाउंड अगर किसी के पास मौजूद है, ग्रेट जो ब्रिटिश पाउंड है, या $500 है, तो वो एक निसाब का जो है वो की जो लिमिट है उसके उससे. मुफ्ती साहब, कैन यू प्लीज गिव अ ब्रीफ ऑफ हु इज एलिजिबल टू रिसीव ज़कात. ओके, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, किसको दी जानी है ना. यस यस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अबाउट हु कैन रिसीव द ज़कात. सो द फर्स्ट कंडीशन फॉर द रिसिपिएंट ऑफ ज़कात इज द मुस्लिम. द मुस्लिम कैन टेक एंड रिसीव द ज़कात. This is the condition number one. The second condition is that the recipient should be non-Sayyid. Sayyid cannot take the zakat. Yes, Sayyid can receive sadqat, nafli sadqat, not the wajib sadqat, nafli sadqat. One thing that I wanted to share, that if Sayyid cannot take zakat, it does not mean that we should not support Sayyid. We should support Sayyid, and we should support Sayyid from nafli sadqat. And it is not good for Muslims, for us, if we are not allowed to support Sayyid from zakat, so we should not support them. We should support Sayyid from nafli sadqat. So second condition from zakat side is that the recipient of zakat should not be Sayyid. The third condition is that the recipient of zakat should not own nisab equivalent amount. For example, in our scenario, the recipient of zakat should not own around $500 equivalent to $500 gold, silver,
एंड ट्रेडेबल एसेट्स एंड कैश और कैश इक्विवेलेंट अमाउंट एंड ऑल्सो द वन मोर कंडीशन द रिसिपियंट ऑफ ज़कात शुड नॉट ओन द आइटम्स विच आर नॉट नेसेसरी अननेसेसरी आइटम्स मोर देन द वैल्यू ऑफ निसाब फॉर एग्जाम्पल the recipient of zakat for example he owns the unnecessary items for the value more than $500 so he also cannot take the zakat so if the person owns the nisab equivalent items and also he or she is under debt so his debt would be deducted from the assets from the zakatable assets so theek hai mufti sahab iske upar further hum baat cheet karenge dr wasif sahab bhi hamare sath maujood hain dr sahab sabse pehle aapko welcome karte hue acha jo nazreen hamare sath duniya ke mukhtalif hisson se maujood hain from usa from canada from uk डॉक्टर वासिफ साहब एंड मुफ्ती साहब इज फ्रॉम पाकिस्तान एंड उनका जो रोज़ा है वो इफ्तार हो चुका है तो डॉक्टर साहब जो है भी कुछ वो जूस वगैरह जो है वो उसमें तो ये मैं थोड़ा सा मज़ीद क्योंकि हम रोज़े के अंदर मौजूद हैं तो डॉक्टर साहब आपको वेलकम करते हुए सबसे पहले ये कि वाई शुड पीपल डोनेट ज़कात टू इंटर्स हॉस्पिटल आई थिंक देखिए ज़कात के जो पूरा डायनामिक है इसके अंदर वेरियस एस्पेक्ट्स है वेरियस इसके अंदर एलिमेंट्स हैं एक तो एलिमेंट जो है जैसे मुफ्ती साहब ने बताया था इज द नट्स एंड बोल्ट्स के ज़कात की क्या उसकी पूरी डिसाइफरिंग है कि कुरान सुन्नत के मुताबिक ज़कात किस पे लग सकती है कितने पे लगती है कहाँ दे सकते हैं कहाँ नहीं दे सकते तो ये सारी एक डायनामिक्स है जो कि मुफ्ती साहब ने कुछ अभी थोड़ा सा समराइज किया हुआ है उसके बाद जो है ना जब यह आइडेंटिफाई हो जाता है कि ज़कात देनी है हर मुसलमान को जो कि साहिब हैसियत है who have the ability to give zakat, then you know usually people look for authentic organizations that they are comfortable with के वो लोग जो है एक responsibility के साथ उनकी zakat का पैसा ले और उसको सही तरह execute करें zakat का पूरा process को so I think you know it's very important to understand के you know one part is the fiqh part the rulings of zakat जो के मुफ्ती साहब ने कुछ बताया लेकिन उसके बाद जो है ना लोगों को ये क्वेश्चन होता है कि यार मैं zakat मुझे निकालनी है लेकिन I want to give it to a place जहाँ पे वो zakat को as a zakat एक responsibility के तरीके से ले एंड वहाँ पे उनके ऊपर खर्च हो जो के बाकी zakat eligible हो उनको एक फायदा और impact और accountability transparency के साथ नजर आए so you know these are various things that go on in people's minds and then people end up doing a variety of things they look at individuals के हम किसी individual को दे ऐसे भी question mark होता है कि इसके ऊपर साहिब के इसके ऊपर ये zakat लगती है नहीं लगती applicable है नहीं applicable then they look for easy way outs ke yaar main kisi organization mein de do education mein de do ya healthcare mein de do now healthcare for example in pakistan requires a lot of funding I think everyone knows this ke hum log jo hai we are one of the lowest ranked nations in terms of the amount of dollars spent per capita on health and that's an unfortunate reality and log dena chahte hain log they want to support organizations that make an impact especially to those people who need it the most chahe wo education mein ho as an example ya healthcare ke andar ho now your specific question is ki why Indus now Indus ke andar they have a very robust ecosystem ke zakat ki first of all uski marketing uski jo hai na how do you go about go to society and ask them for zakat so we have a very specific methodology ki humne zakat humne leni kaise hai उसके बाद इट्स नॉट ओनली अबाउट गेटिंग द ज़कात ज़कात तो लोगों को आप कन्विंस करके वो आ जाती है ज़कात लेकिन द मेन जो एलिमेंट है द मेन जो डिफरेंस है इज हाउ दैट ज़कात इज यूज्ड एंड आई थिंक दैट्स व्हाट डिफरेंशिएट्स ऑर्गेनाइजेशंस के वो ज़कात हम लोग या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन कैसे यूज करता है And I can tell you that in this Indus we have various aspects, chahe wo Sharia board ho, committees ho, policies ho,
प्रोसेसेस हो कि हमारे पास जो है जो फंड आता है वो अलग एक बैंक अकाउंट में आता है एज एन एग्जांपल, उसकी जो है एग्जीक्यूशन में हर स्टेप के ऊपर कि वो ज़कात का इस्तेमाल कैसे हो रहा है. सो इन अ नटशेल टू आंसर योर क्वेश्चन के व्हाई इंडस, बिकॉज़ ए इंडस हैज द इकोसिस्टम द रिक्वायर्ड रिक्विजिट प्रोसेसेस एंड प्रोटोकॉल्स इन प्लेस, नंबर वन. नंबर टू, इट हैज अ वेरी ट्रांसपेरेंट प्रोसेस ऑफ हाउ दैट मनी इज यूज्ड and utilized, and number three, it impacts people who really need it in a very responsible way. So I think in a nutshell, that's why people should consider giving zakat to Indus. Okay, thank you, Dr. Sir. अच्छा, ये तो आपने एक पूरा जो प्रोसेस है ना वो प्रोसेस एक्सप्लेन कर दिया है. कुछ थोड़ा सा मैं नंबर्स के ऊपर अगर आ जाऊं, और ये थोड़ा सा जो हमारे साथ इस वक्त लोग मौजूद हैं उनको आप ये एक्सप्लेन करें कि कितने एक ओवरऑल जो आपका इम्पैक्ट है इंडस हेल्थ नेटवर्क, इंडस हॉस्पिटल एंड हेल्थ नेटवर्क का जो पूरा नेटवर्क है उसके अंदर जो नंबर ऑफ पेशेंट्स टोटल आते हैं और उनकी जो ट्रीटमेंट होती है उसका कितना परसेंटेज वो लोग होते हैं कि जो बिल्कुल जो पुअरेस्ट ऑफ पुअर से आ रहे होते हैं और उसके बाद वो ज़कात एलिजिबल होते हैं और उनकी ट्रीटमेंट जो है वो इंडस फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहा होता है, तो उसका क्या परसेंटेज होता है और टोटल एक जो नंबर ऑफ इंपैक्ट है वो आप अगर उसके हवाले से थोड़ा सा. सो विद इन योर क्वेश्चन जो है ना, देयर इज वन ऑर टू स्टेटमेंट्स दैट यू मेड. फर्स्ट ऑफ ऑल, जो भी आता है इंडस के अंदर उनको फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है. सो वेदर दैट पर्सन कैन अफोर्ड कैन नॉट अफोर्ड, ज़कात एलिजिबल ज़कात नॉन एलिजिबल, अहले तशी सुन्नी यू नो सैयद नॉन सैयद, जो भी आता है, एनीवन हू वॉक्स थ्रू द डोर, to get through the door, gets treated free of cost. So that's one aspect of it. Now, the second part of your question was, your statement was, okay, what percentage is zakat eligible? Over 70%. So over 70% of our patients, and this is a very conservative number. I mean, if we were to break this down, okay, emergency ke andar, ya clinics ke andar, ya inpatients ke andar, the numbers would vary. But a very conservative amount is that over 70% of our patients are zakat eligible. And who are treated through zakat. जी, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब. एक कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो एक जनरली लोगों के पास होते हैं और मैं चाह रहा हूँ कि उसके हवाले से भी कुछ हम बातचीत कर लें. आपने निसाब के हवाले से बात की, आपने स्टॉक के हवाले से बात की, जो बिजनेस इन्वेंट्री बिजनेसेस के पास मौजूद होती हैं वो ज़कातेबल होती हैं, ठीक है. जो गोल्ड है वो ज़कात होता है उसके ऊपर ज़कात, जो है वो आपके जो कैश है जो शेयर्स हैं वो आपके उसके ऊपर ज़कात कैलकुलेट करनी चाहिए. अच्छा, एक शख्स जिसने बहुत अरसे से अपनी ज़कात दी नहीं है, ठीक है, बहुत सालों से ज़कात नहीं दी है, तो उसको अभी क्या करना चाहिए? उसको सिर्फ एक साल की ज़कात कैलकुलेट करनी चाहिए या उसको जब से याद है उस वक्त उसके ऊपर ज़कात जो है वो वाजिब बनती है? यस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. असल में अगर किसी ने बहुत अरसा हुआ और उसने ज़कात नहीं अदा की उसने और कई साल उसको हो गए और उसने अब उसको इस बात की फ़िक्र हुई कि उसने ज़कात नहीं अदा की, तो सबसे पहले तो यह है कि वो तौबा इस्तिग़फ़ार करे, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे कि उसने ज़कात नहीं अदा की, और फिर उसके बाद वो हिसाब करे. एक साल की ज़कात अदा करने से नहीं होगा, बल्कि उसको क्या करना होगा कि पिछले सालों का उसको हिसाब करना पड़ेगा, और हिसाब करने के लिए अगर उसके पास इस बात का डेटा मौजूद है कि पिछले सालों में उसके पास कितना माल था, कितना गोल्ड था, कितना सोना था, कितने पैसे थे, कितना बैंक बैलेंस था, कितना उसके पास माल तिजारत था, कितने बिजनेसेस थे, कितनी उसके पास वेल्थ थी, तो उसका हिसाब लगाए और एक मोहतात अंदाज़ा लगाकर पिछले सालों की वो ज़कात की कैलकुलेशन करेगा और जितना जल्दी हो सके वो उस ज़कात को अदा करने की कोशिश करेगा. और अगर उसके पास कोई डेटा इस किस्म का नहीं है तो फिर उसको एक अंदाज़ा लगाना पड़ेगा, और अंदाज़ा लगाकर उसको पिछले सालों की ज़कात अदा करनी होगी. सिर्फ एक साल की ज़कात अदा करने से और करंट ईयर की ज़कात अदा करने से ये मामला हल नहीं होगा. बिल्कुल ठीक है. वो अंदाज़ा इस तरीके से लगाया जाए कि वो हायर एंड के ऊपर रहते हुए कि जो आपका जो अंदाज़ा है कि वो टॉप एंड जो है वो आपका जो था उसके ऊपर. जी हाँ. अच्छा, देखें डॉक्टर साहब, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि ये जो ज़कात का जो प्रोसेस है, एक मरीज़ आपके पास आता है और उसके बाद उसकी ट्रीटमेंट हो रही होती है ना, आपने बताया कि मुस्लिम नॉन मुस्लिम भी आते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के लोग आ रहे होते हैं, तो ये
how does Indus or the mechanism of Indus differentiate a person who is zakat eligible and who is not, who would be treated from your donation from general donation from fund, or who would be treated from zakat fund? Okay, so let me try to explain the process, and it's going to do two things. First of all, money is coming into Indus, so it could be a donation, sadaqa, ya zakat. So these have separate accounts. हमारे पास जो zakat है, एंड स्पेसिफिकली सो इफ यू आर स्पीकिंग अबाउट zakat, तो zakat का एक अपना अकाउंट के अंदर आके लाई हो जाता है. ठीक है, सो लेट्स कीप दैट पॉइंट फॉर नाउ कि अभी जो zakat का एक गल्ला है या एक बकेट है, दैट इज अ सेपरेट बकेट. नाउ हाउ डू वी यूज दिस बकेट, इसकी यूटिलाइजेशन कैसे हो रही है? Patients coming into Indus could be through the emergency, through the family medicine route, or through the consulting clinics, etc. Yeah, emergency ke through aa rahe. So patients ka jo hai na, in the process of patient registration, unka ek process hota hai jahan pe patient welfare ke naam se ek chota sa interview hota hai. So you know, the first point of intervention is that we ensure that the people who are asking the questions, wo ek khud alim ho, unka ek alim ka course hua ho, Darul Uloom se ya kisi bhi madrasa se, they are qualified people who ask the relevant questions to ascertain whether this patient, ya whether this person is zakat eligible or not. Ek dafa ye ascertain jata hai, uske medical record ke sath wo link ho jata hai, and that medical record ka wo link jo hai on a yearly basis uska. So let's say that patient comes in after 6 months, or after 3 months, तो वो ये होता है, लेकिन every after a year has passed, तो वो ऐसे वो questionnaire फिर से होता है, वो interview फिर से होता है, तो ये एक आ जाता है कि हाँ ये patient zakat eligible है या zakat eligible नहीं है. पेशेंट की ट्रीटमेंट होती है, चाहे वो क्लिनिक में हुई है या कोई प्रोसीजर हुआ है, इन पेशेंट हुआ है, एंड पूरा ट्रीटमेंट के बाद एक बिल जनरेट होता है. जो बिल जनरेट होता है उसको फिर फाइनेंस वाले तो चेक करते हैं, लेकिन इसके अलावा एक ज़कात कमिटी के मेंबर्स होते हैं, वो भी चेक करते हैं कि इसके अंदर कोई डबल बिलिंग या इस तरह की चीजें नहीं हुई भी हो. Those patients who had been established as zakat eligible, unka bill ke against zakat ka jo bucket hai, wahan se paise bhi transfer hote into the general operational account. So it's and wo phir oversee kar raha hota hai zakat committee, and usko overall is pure ecosystem ko jo govern kar raha hai wo sharia committee hoti hai. So you know, there's various points of checks and balances to ensure. So it starts from the patient walking in and being interviewed by a group of alims to ascertain ki whether they are zakat eligible or not. Phir unke medical record ke sath wo tag ho jana ki haan ye zakat eligible patient hai, uski puri treatment jana, uska bill banna, bill ki checking hona, uske baad zakat committee ki check hone ke baad wo bill jo hai na uske against zakat ke bucket mein se wo amount wahan se nikal ke operational expense mein jata hai. So that's the whole, you know, patient journey and the how the money comes through the different funnels and how a zakat eligible patient is funded. जी बिल्कुल ठीक है. इसी के अंदर ज़िमनन जो है वो दो क्वेश्चन और भी हैं, छोटी छोटी सी, अगर थोड़ा सा उसको भी हम एक्सप्लेन कर लेंगे यहीं पर. एक क्वेश्चन यूट्यूब से अहमद की तरफ से आया हुआ है, उसमें भी इसी को मालूम किया गया कि अगर एक ज़कात एलिजिबल जो पेशेंट है और उसका अपना बैकग्राउंड है, जो क्राइटेरिया कहता है कि हाँ ये ज़कात एलिजिबल है, इसके ऊपर ज़कात यूज़ हो सकती है, वो आपसे कहता है कि मैं ट्रीटमेंट के बजाय मुझे आप पैसे दे दें, इज इट पॉसिबल? नहीं. So you know, so there's no, one of the things that is one of our slogans as well, that we don't have any cash counters. So iske andar dekhiye, iske andar zakat ke andar mufti sahab behtar batayenge ki isme jo hai na malkiyat ka ek aspect hota hai. You know, it is important ke ye malkiyat ka aspect ke ek patient rather uske ek requirement uske malkiyat ka aspect hai, and what we've done is ke iske andar ek contract sign hota hai. That interview ke sath jahan pe wo sign hota hai usko pura samjhaya jata hai ki aapka jo ilaaj hai wo Indus apni zakat se karega, and would you allow us to be your kafil, your representative for that amount of zakat. So usko wo pura samajhta hai, wo pura sign karta hai, and he's part and parcel of that, and against that wo pura process chalta hai. Uske in lieu koi cash payments nahi hoti ki acha bhai aap humne aisa ilaaj na karaiye, aap humse paise le jaiye, to aisa hota nahi. Bilkul theek hai, bahut shukriya. मुफ्ती साहब, आपसे मुझे एक सवाल ये पूछना है कि एक तो ये बात हुई ना, ये वकालतनामे के हवाले से, कॉन्ट्रैक्ट के हवाले से बात हो गई, वो तो मेरे ख्याल खासा अच्छी तरीके से जो है वो उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया है. अच्छा नाज़रीन, उसके साथ ज़िमनन मैं ये भी एक ऐड करता चलूँ कि अभी जो ज़कात की कैलकुलेशन के हवाले से जो बातचीत हुई थी,
तो इंडस हॉस्पिटल की जो यूके की वेबसाइट है indushospital.org.uk, उस पर ज़कात का कैलकुलेटर मौजूद है। आप उस विजिट साइट को जाकर विजिट कर सकते हैं, उस पर जाकर अपनी ज़कात कैलकुलेट कर सकते हैं। indushospital.org.pk वेबसाइट है, पाकिस्तान की वेबसाइट, इसी तरीके से FOIH USA की वेबसाइट है, फ्रेंड्स ऑफ इंडस हॉस्पिटल USA, इसी तरीके से इंडस डेवलपमेंट फाउंडेशन कनाडा की वेबसाइट है, और जहाँ जहाँ इंडस हॉस्पिटल के मुख्तलिफ इदारे काम कर रहे हैं उनकी वेबसाइट के ऊपर ही कैलकुलेटर्स मौजूद हैं। आप अपनी सारी ये जो स्टॉक है, जो कैश है, बैंक के अंदर जो मौजूद डिपॉजिट्स हैं, उन सबको ऐड करके आपकी ज़कात जो है वो कैलकुलेट हो सकती है। मुफ्ती साहब, एक ज़कात जो है मैं अपनी फैमिली के बिहाफ पर दे सकता हूँ या मैं अपनी ज़कात ही सिर्फ दूंगा? जी, वैसे तो हमारे माशरे में ये प्रैक्टिस है कि एक शख्स जो है वो अपनी वाइफ की तरफ से भी ज़कात देता है। अगर इसके इसकी फैमिली में इसकी बेटी है, मिसाल के तौर पे बेटा है, उसकी मिल्कियत में भी कुछ पैसे हैं या गोल्ड है, तो जब तक वो कमाने के काबिल नहीं होता या उसकी शादी नहीं हो जाती, तो उस वक्त तक बाप ही उसकी तरफ से ज़कात दे रहा होता है। ये अच्छी प्रैक्टिस है और अच्छी बात है, देते रहना चाहिए। तो वैसे जिम्मेदारी जो है वो हर शख्स की अपनी है, ज़कात देने की जिम्मेदारी जो है वो हर शख्स की इन प्रिंसिपल अपनी होती है। तो जैसे मिसाल के तौर पे नमाज हर एक को खुद पढ़नी है, तो ज़कात भी हर एक को अपनी देनी है। लेकिन ज़कात में फ़र्क ये है कि एक शख्स की ज़कात दूसरा बंदा दे सकता है, इसकी इजाज़त है। तो लिहाजा अगर एक शख्स जो है वो अपनी वाइफ की तरफ से ज़कात देना चाहे, या अपने बेटे की तरफ से ज़कात देना चाहे, या अपने वालिद की तरफ से ज़कात देना चाहे, तो वो दे सकता है और इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन कम से कम ये है कि इत्तला करना बहुत ज़रूरी है कि आपकी ज़कात जो है वो मैं अदा कर रहा हूँ, या कम से कम इनको पता हो कि एक एक की ज़कात जो है वो दूसरा दे रहा है। अच्छा मुफ्ती साहब, आप इसे आपसे ही मैं एक अगला सवाल भी ये करना चाह रहा हूँ। YouTube से एक और क्वेश्चन जो है वो फवाद साहब ने किया है, और उसी को थोड़ा सा मैं मजीद फर्दर एलैबोरेट करता हूँ। डिफरेंट सिनेरियोज के अंदर रिटायरमेंट की जो सेविंग्स होती हैं और पेंशन्स होती है, या उसी के साथ में जूनियर अकाउंट्स होते हैं बच्चों के लिए, यहाँ बहुत ज़्यादा कॉमन है कि उनके लिए उनके मुख्तलिफ चाइल्ड ट्रस्ट फंड टाइप की जो स्कीम्स हैं वो, उसमें बच्चे अभी छोटे हैं मगर उनके अकाउंट जो है बन जाते हैं और उसके अंदर आपके पास जो है वो अच्छा खासा कैश मौजूद होता है। तो बच्चों के हवाले से या और इस तरीके की जो रिटायरमेंट स्कीम जो होती हैं, जो पेंशन के जो अकाउंट होते हैं, इसके अंदर ये जो पैसे रखे हुए होते हैं वो आमतौर पर आप वो निकालते नहीं एक सर्टन टाइम तक ना, वो अमाउंट जो है वो वहीं पर हेल्ड रहेगी खासे अरसे तक, और उसके बाद एक सर्टन टाइम के बाद जो है वो आपको मिल रहा होगा, आपकी आपकी डायरेक्ट उसके अंदर जो है ना वो आ रहा होता है। तो ये जो अकाउंट और इसके अंदर जो डिपॉजिट्स होते हैं, इसके अंदर जो बैलेंसेस होते हैं, ये ज़कात बिल हैं या नहीं? हाँ देखें, इसमें असल में डिपेंड करता है कि ये जो इसके अंदर डिपॉजिट कराया गया है, पेंशन फंड हो गया या इस तरह से बहुत सारे मुल्कों में, जैसे न्यूजीलैंड के अंदर है कि कीवी सेवर के नाम से फ़ंड है, यूके के अंदर डिफरेंट किस्म के फंड्स हैं, यूएसए के अंदर डिफरेंट किस्म के फंड हैं। अगर इस फंड के अंदर जो प्लेसमेंट्स की गई हैं, अगर एक शख्स ने खुद प्लेसमेंट्स की हैं, एम्प्लॉयर ने खुद प्लेसमेंट नहीं की हैं कि सैलरी से डिडक्ट करके खुद ही प्लेसमेंट कर दी, बल्कि एम्प्लॉय ने या एक शख्स ने खुद प्लेसमेंट्स की हैं, तो उसके ऊपर ज़कात एप्लीकेबल है और उसके ऊपर ज़कात देनी है। चाहे एक सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम तक आप उसको निकाल नहीं सकते और आप उसको विड्रॉ नहीं कर सकते, लेकिन चूंकि प्लेसमेंट्स आपने खुद करी हैं और आपने इख्तियार अपनी उस कंपनी को, जो इन्वेस्टमेंट कंपनी है, उसको इख्तियार आपने खुद दिया है कि आप मेरे मेरे पैसों से आप कलेक्ट करें या मेरे एम्प्लॉयर से आप कलेक्ट करें, तो चूंकि इख्तियार आपने खुद दिया उसको, तो लिहाजा प्लेसमेंट अगर आपने खुद करी है तो फिर ज़कात देनी होगी इसके ऊपर। ठीक है, ज़कात देनी। अच्छा, इसी तरीके से जो बच्चों के जो अकाउंट्स होते हैं उसके अंदर पैसा रखा हुआ होता है और वो पैसा हम खुद डाल रहे होते हैं ना, खुद भी डाल रहे होते हैं, कभी कभार छोटा सा अमाउंट जो है वो स्टेट की तरफ से भी आ रहा होता है, तो ये जो अकाउंट्स होते हैं, ये इन अकाउंट्स के ऊपर, इन डिपॉजिट्स के ऊपर जो है वो ज़कात देनी है या नहीं देनी है? अच्छा देखें, इसमें ऐसा होता है कि अगर बच्चे जो हैं वो नाबालिग बच्चे हैं और नाबालिग बच्चे के लिए कोई अकाउंट खोला गया और बाप ने ये नियत कर ली है कि ये पैसे जो मैं बच्चे के लिए अलग कर रहा हूँ ये बच्चे के हो गए हैं, और ये नियत नहीं है कि जब बच्चा बड़ा होगा तो मैं उसको दूंगा, बल्कि अभी से उसकी देने की नियत हो गई है और बच्चा छोटा है, नाबालिग है, तो ये पैसे बच्चे के हैं और इसके ऊपर ज़कात नहीं है। लेकिन अगर बाप के जहन में ये है
कि ये पैसे मैं सिर्फ अलग कर रहा हूँ जब बच्चा बड़ा होगा, जब उसकी शादी होगी या किसी मौके पे मैं दूंगा उसको, तो फिर ये बच्चे की मिल्कियत नहीं है। तो डिपेंड करता है नियत क्या करी है। तो अगर नियत करी है कि ये बच्चा बड़ा होगा तो मैं बच्चे को दूंगा, तो फिर तो ज़कात देनी है। अच्छा, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बच्चा बालिग होता है और उसके नाम पे पैसे अलग कर दिए जाते हैं, तो इस तरह अलग करने से, लेकिन बच्चे को उसको हैंड ओवर नहीं किया जाता, तो इस तरीके से अलग करने से वह बच्चा मालिक नहीं होता जब तक के उसको हैंड ओवर ना किया जाए, क्योंकि बच्चा बालिग हो चुका है। और बच्चा अगर बालिग हो जाए, उसको कब्ज़ा ना दिया जाए, उसके हैंड ओवर ना किया जाए, तो उस वक्त तक वो मालिक नहीं होता, लिहाजा उसकी ज़कात फिर बाप को देनी होती है। तो ये दो तीन सिनेरियो बनते हैं। बच्चा नाबालिग हो तो उसके दो सिनेरियो हैं कि क्या क्या नियत मालिक बनाने की है फिलहाल या मुस्तकबिल में मालिक बनाने की है। अगर फिलहाल बनाने की, बहुत सारे जो मामलात होते हैं ना, ये मेरे और आपके जो नियत है और जो इरादा है, मेरी अपनी जो दिल की जो कैफियत है उसके उससे बहुत ज्यादा रिलेट करते हैं कि आपका अपना जो है वो इरादा क्या है। मुफ्ती साहब, एक आध क्वेश्चन और मेरे ख्याल हम बिल्कुल अपने प्रोग्राम के अख्तिताम पर करेंगे। वो ये कि एक ज्वेलरी भी है, ज्वेलरी में गोल्ड भी है, सिल्वर भी है, डिफरेंट टाइप के जो प्रीशियस जेम्स हैं, स्टोन्स हैं, वो भी मौजूद हैं, तो उसके ऊपर ज़कात जो है वो क्या उस किस निसाब के हवाले से उसके ऊपर बात होगी? देखें, ज्वेलरी में जो गोल्ड होता है, अगर गोल्ड है कुछ है जी, तो जो गोल्ड है मिसाल के तौर पे, या अगर सिल्वर की ज्वेलरी है, तो जो सिल्वर है, जो गोल्ड है, उसके ऊपर है। लेकिन अगर उसके अंदर कोई पत्थर लगा हुआ है या कोई और धात मौजूद है या कोई और चीज़ मौजूद है, तो उसके ऊपर ज़कात नहीं है। तो लिहाजा इसको देखा जाएगा कि क्या चीज़ किस चीज़ ज्वेलरी किस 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 चीज़ से बनी हुई है। बहुत सारी चीज़ें लोग लगा लेते हैं ज्वेलरी के साथ, तो सिर्फ जो चूँकि ज़कात जो है वो गोल्ड और सिल्वर के ऊपर है, ज्वेलरी के साथ अगर कोई और चीज़ भी अटैच हो गई है तो उसको एक्सट्रैक्ट किया जाएगा ज़कात की अदायगी में। तो इसकी इजाज़त है कि उस चीज़ को निकाल दिया जाए और जो खालिसतन जो गोल्ड और सिल्वर की जो भी चीजें हैं बस उसी पे ज़कात अदा की जाए, उसी पे ज़कात। अच्छा, बिल्कुल ठीक है। अच्छा साहब, अगर किसी ने हज के लिए कोई सेविंग की हुई है तो उसके ऊपर ज़कात होगी? जी, जो हज के लिए सेविंग की जाती है तो उसकी दो किस्में होती हैं। एक ये होता है कि अगर हज के लिए पेमेंट अभी नहीं की है और पेमेंट अभी तक मौजूद है उसके पास, अभी वो जमा कर रहा है हज के लिए और ज़कात का वक्त आ गया और अभी उसने हज की पेमेंट अभी नहीं करी है, तो उसको उसके ऊपर ज़कात अदा करनी है। मिसाल के तौर पे अभी हज की किसी कोई रमज़ान में ज़कात अदा करता है और अभी हज की अनाउंसमेंट हुई नहीं है और इसकी ज़कात का वक्त आ गया, तो उसको तो ज़कात अदा करनी होगी। लेकिन ऐसा भी हो जाता है कि उसकी ज़कात का वक्त आया लेकिन इससे पहले ही वो हज के लिए पैसे ट्रेवल एजेंट को दे चुका होता है, तो अगर ट्रेवल एजेंट को उसने पैसे दे दिए हैं तो आम तौर पे ट्रैवल एजेंट जब पैसे ले लेता है, और ख़ास तौर पे जो प्राइवेट ट्रैवल एजेंट्स होते हैं, जब आप उससे पैकेज परचेस कर लेते हैं तो फिर कुछ पैसे आपको वापस नहीं मिलते हैं। गवर्नमेंट पैकेजेस में बाज़ औक़ात होता है कि थोड़े बहुत पैसे वापस मिल जाते हैं, तो प्राइवेट ट्रैवल एजेंट में नहीं होता। तो लिहाजा अगर ट्रैवल एजेंट को अगर आपने पैसे दे दिए हैं और ज़कात की अदायगी का वक्त आ गया और ट्रैवल एजेंट को आप पैसे दे चुके हैं, तो फिर तो ज़कात नहीं है। लेकिन अगर आपने ट्रेवल एजेंट को पैसे नहीं दिए हैं या अभी आपने पैकेज परचेज नहीं करा है और सिर्फ आपके पास सेविंग मौजूद है और हज का इरादा है आपका, तो आपको ज़कात देनी होगी उसके ऊपर, ज़कात देनी होगी। बिल्कुल ठीक है। अच्छा मुफ्ती साहब, इसी तरीके से जो पेंशन का जो फंड होता है उसके अंदर जो एक आपके पास डिपॉजिट मौजूद है, उसका क्या करना है, उस पर ज़कात होगी? जी देखें, पेंशन जो फंड होता है ना, वो दो किस्म के होते हैं। बाज़ औक़ात कैसा यह होता है कि पेंशन फंड जो है वो एम्प्लॉयर बाय करता है अपने एम्प्लॉयज़ के लिए, और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एम्प्लॉय या एक शख्स ख़ुद भी बाय कर रहा होता है अपने लिए। तो इसमें थोड़ा सा फ़र्क होता है। अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय के लिए बाय करता है अपने तौर पर, तो उस पर ज़कात नहीं होती, क्योंकि वो डायरेक्टली पे कर रहा होता है, एम्प्लॉयर डायरेक्टली पे कर रहा होता है। और ऐसा नहीं होता कि एम्प्लॉय जो है वो उसको इंस्ट्रक्ट कर रहा हो एम्प्लॉयर को कि तुम मेरी तरफ से पे करो, कोई इंस्ट्रक्शन नहीं होती है। तो अगर एम्प्लॉयर ने डायरेक्टली पेंशन फंड अपने एम्प्लॉय के लिए रखा हुआ है तो उसके ऊपर ज़कात नहीं है। लेकिन अगर किसी शख्स ने ख़ुद पेंशन फंड की प्रोडक्ट ली हुई है, तो पेंशन फंड की इन्वेस्टमेंट उसने की हुई है किसी म्यूचुअल फंड के अंदर की हुई है, तो फिर उसके ऊपर ज़कात होगी। लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज़ वाज़े करना चाहता हूँ,
कि पेंशन फंड की बहुत सारी जो अक्सर इन्वेस्टमेंट पेंशन फंड की जो स्कीमें होती हैं अक्सर वो नॉन कंप्लाइंट होती हैं, शरिया से शरिया वाली नहीं होती हैं, वो अक्सर जो सूदी होती हैं। तो लिहाजा जो ऑप्शनल पेंशन फंड की जो स्कीमें हैं वो ऑप्शनल जो हैं वो जायज़ नहीं है, इसलिए वो आपको अडॉप्ट नहीं करनी चाहिए क्योंकि वो सूदी होती हैं। अगर हाँ, अगर किसी मुल्क के अंदर आप रह रहे हैं वहाँ पर कोई इस्लामिक पेंशन फंड है तो वो ज़रूर आप अडॉप्ट करें, वो ठीक है, उलमा की निगरानी में, मुफ्तियाने कराम की निगरानी में अगर कोई पेंशन फंड मौजूद है तो वो ज़रूर आप अडॉप्ट करें, लेकिन अगर कोई नॉन कंप्लाइंट। अच्छा मुफ्ती साहब, आपसे एक आखिरी सवाल जो है वो मैं पूछना चाह रहा हूँ और उसके बाद फिर हम इसको जो है वो कंक्लूड भी करेंगे, यहाँ इफ्तार का भी टाइम हो रहा है यूके के अंदर। ये जो लोन्स जो होते हैं, मॉर्गेज है किसी के ऊपर, घर की गाड़ी का लोन है, तो ये जो लोन होते हैं ये तो लॉन्ग टर्म होते हैं ना, साल हर साल जो है वो चलते रहते हैं, तो ये इसकी मौजूदगी में कोई ये एक्सक्यूज हो सकता है कि मेरे पास तो लोन मौजूद है जबकि पास उसके पास एसेट्स भी मौजूद हैं, डिपॉजिट भी मौजूद हैं, सेविंग्स भी मौजूद हैं, तो क्या उसकी मौजूदगी में ये कह सकता है कि भाई मैं ज़कात मेरे ऊपर नहीं बनती है या ज़कात बनती है उसके ऊपर जो उसके पास सेविंग्स मौजूद हैं? जी दो किस्म के लोन होते हैं, एक तो कन्वेंशनल होता है और दूसरा इस्लामिक होता है, जो इस्लामिक मॉर्गेज भी होता है। तो पहले मैं बात करता हूँ कन्वेंशनल लोन की, जो कि बहुत ज़्यादा मुसलमान जो है वो ले रहे होते हैं, अल्लाह ताला सबको माफ़ करे, जायज़ नहीं है, मुसलमान अगर ले रहे हैं तो वो जायज़ नहीं है, नहीं करना चाहिए, चाहे एक घर के लिए भी जायज़ नहीं है। लेकिन जहाँ तक ज़कात का ताल्लुक है तो अगर किसी ने मॉर्गेज लिया हुआ है तो एक साल की किस्त तो माइनस हो सकती है, ये नहीं है कि अगर किसी ने 20 साल का मॉर्गेज लिया हुआ है तो वो ये कहे कि चूँकि मेरे ऊपर तो कर्ज़ा है और मेरे ऊपर तो इतना बड़ा कर्ज़ा है कि अगर वो टोटल माइनस किया जाए तो मेरे तो टोटल ज़कातेबल एसेट्स ही माइनस में चले जाते हैं, तो लिहाजा मेरे ऊपर ज़कात नहीं है। तो लॉन्ग टर्म जो कर्जे होते हैं वो एक साल के माइनस होते हैं, टोटल लाइबिलिटी माइनस नहीं होती है। जी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल, बस टाइम की चुके हमारे पास पहले थे तो लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे करूंगा, उसके बाद डॉक्टर वासिफ साहब से काफी क्वेश्चन करके कंक्लूड करते हैं। ये जो ज़कात लेने वाले जो मतलब जो समझदार जो बालिग हैं उनको मालिक बनाना जरूरी होता है या नहीं होता है? और जी मालिक बनाना जरूरी है, लेकिन मालिक बनाने की दूसरी सूरत वकालत वाली भी है कि अगर जो बालिग है अगर वो किसी को वकील बना दे, मसलन किसी हॉस्पिटल को वकील बना दे तो वकालत वाला मामला भी चल सकता है, जैसे इंडस हॉस्पिटल है इसमें वकालत का निज़ाम है तो वकालत वाला मामला भी चल सकता है। जी बिल्कुल, डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, मुफ्ती साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने जो है वो प्रोग्राम में के अंदर शिरकत की है, रहनुमाई की है। डॉक्टर साहब बिल्कुल ब्रीफली मैं ये चाह रहा हूँ कि एक जो ट्रांसपेरेंसी है उसके हवाले से इंडस हॉस्पिटल का जो ज़कात का जो पूरा सिस्टम है, वेलफेयर का जो सिस्टम है, इसके हवाले से थोड़ा सा कुछ दो बातें करें और उसके बाद हम कंक्लूड करें कि ये जो ट्रांसपेरेंसी है अगर कोई विजिट करना चाहता है, आपका पूरा सिस्टम देखना चाहता है तो आप उसको वेलकम करते हैं, उसको ओपन करते हैं और उसके साथ में इसका कोई ऑडिट का सिस्टम मौजूद है ज़कात और नॉन ज़कात का? तो हमारा ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की जो है ना वन ऑफ द बिग थ्री फर्म्स जो है उसकी रेगुलर ऑडिट होती है, उसकी ऑडिट रिपोर्ट्स भी शाये होती है, वो हम दिखा सकते हैं जो पूरा प्रोसेस है उसके अंदर मुख्तलिफ कमिटीज का जो मैंने जिक्र किया था, ज़कात कमेटी एंड शरिया कमेटी, उनके मिनट्स भी है, ये सारी चीज़ें बहुत ही ट्रांसपेरेंट है। हमारे जो बिल्स है उनकी पूरी चेकिंग होती है, बिल्स को चेक होने के बाद जब ज़कात कमेटी साइन ऑफ करती है ओनली जब वो पैसे जो है ना बैंक ज़कात अकाउंट से ऑपरेशन अकाउंट में आते हैं, तो ये पूरे प्रोसेस भी दिखाया जा सकता है, पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स दिखाए जा सकते हैं। तो दैट्स वन ऑफ द स्ट्रेंथ्स ऑफ इंडस्ट्रीज के हम लोग ये कहते हैं कि देखिए हमारी बातों को आप ना माने या माने, हमारी जो प्रेजेंटेशन है या जो भी है आप आके खुद देखें, कम एंड विटनेस व्हाट वी डू एंड हाउ वी डू इट फॉर हुम वी डू इट, जब तक आप खुद आके देखेंगे तो दैट्स द बेसिक सेलिंग पॉइंट इन टर्म्स ऑफ कि हमारे हम के पैसा किस तरह हम जमा कर रहे हैं, किस तरह यूज कर रहे हैं और जहाँ पे जहाँ पे लग रहा है वो कितना इम्पैक्ट हो रहा है, तो जब आप आके देखें एंड वी वेलकम एनीवन एंड एवरीवन हु वांट्स टू कम एंड विजिट इन दिस रिगार्ड। बहुत शुक्रिया मुफ्ती इब्राहिम साहब आपका भी, डॉक्टर वासिफ साहब आपका भी, नाज़रीन आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला और प्रोग्राम के अंदर शरीक हुए, तो इंशाल्लाह फिर दोबारा किसी मौके के ऊपर आप सबके साथ दोबारा मुलाकात होगी, इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस अहम फरीजे को सही तौर पर सर अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए और हम सबकी रहनुमाई फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम।